चलो भाई। आज मेरा बर्थडे है, चलो केक काटते हैं। अरे यार भाई, मुझसे केक देख के रहा नहीं जाता, लेकिन ये साला अभी तक आया क्यों नहीं? अरे भाई जल्दी से केक काट दे यार। रुको जरा, सबर करो। अबे साले वहाँ कहाँ पहुँच गया? केक किधर है बे? अबे साले। अरे हटाओ यार, लाओ हम ही काट दे रहे हैं केक। हर साला बर्थडे हमारा है तो केक तुम काटोगे? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी सारी बात